पेड़ पर बहुत ही सुंदर चिड़िया रहती थी। कुछ दिनों बाद उसके अंडे में से बच्चे भी बाहर निकल आते हैं, परंतु एक अंडा नहीं फूटता। चिड़िया उन बच्चों के लिए दाना लेने के लिए जाती है और कुछ दिन इसी तरह बीत जाते हैं। चिड़िया के बच्चे अब बड़े हो गए थे, वह भी दाना लेने के लिए जाते हैं। चिड़िया का आखिरी अंडा अभी तक नहीं फूटा था। वह यह बात जाकर कोयल को बताती है। कोयल यह बात सुनने के बाद थोड़ी देर सोचती है, फिर वह चिड़िया को जंगल के पंडित के पास लेकर जाती है। फिर वह पंडित उसके घोंसले में जाकर देखता है, अंडे को उठाकर जमीन में फेंक देता है। फिर वह अंडा बॉल की तरह उछलने लगता है, क्योंकि वह अंडा नहीं बॉल ही था।